आज हम एक नया प्रोडक्ट, बिल्कुल नया प्रोडक्ट, बच्चों के मनपसंद प्रोडक्ट, हर बच्चे को पसंद आता है प्रोडक्ट, उसका अनबॉक्सिंग करेंगे जिसका नाम है पॉपिट। देख चलिए, मैंने ये पॉपिट अमेज़न से मंगाया है। आप अमेज़न, फ्लिपकार्ट, कोई भी ऑनलाइन वेबसाइट से मंगा सकते हैं। ठीक है, चलिए तो हम इसके अनबॉक्सिंग करते हैं। खोल खोल खोल। ठीक, नीचे रख के खोल, देखेगा आदमी देखेगा तब। देखिए, खुलते खुलते बच्चों के में मारपीट लग गई कि मैं लूँगा मैं लूँगा। ये देखिए देखिए, पॉपिट खेलेगा ये। भैया पॉपिट ले लिया। देखिए यहाँ पे छीना छीनी हो गया, मारपीट हो गया। देखिए अनबॉक्सिंग करके खेलना चालू हो गया। देखिए कैसे खेलते हैं। ये बहुत ही पसंदीदा गेम है बच्चों के लिए, इंडोर गेम के लिए। अब देखिए दोनों में झगड़ा हो रहा है। एक बार क्रिस, एक बार राज। अब भाई को दो। देखिए छोटे बच्चे भी खेल सकते हैं, बहुत पसंदीदा है। देखिए गेम पॉपिट के लिए मोबाइल छोड़ दिया। सोचिए कितना पॉपुलर है पॉपिट। पॉपिट भैया ले लिया। दिखा रहे उधर, आदमी को दिखाते तो कैसे खेलते हैं। ये बंद करो वीडियो। देखिए उधर जो ना, बहुत ही शानदार बच्चों के लिए है। आप इसे ज़रूर से ज़रूर खरीदें। देखिए बच्चे बहुत खुश होंगे। आप कोई भी वेबसाइट से खरीद सकते हैं, अमेज़न, फ्लिपकार्ट सभी पे उपलब्ध है। आप विभिन्न दरों पे, रेट्स पे उपलब्ध है। 100 रुपये से लेके 500, 600, 1000 रुपये तक है। साइज के अनुसार अकॉर्डिंग इसका प्राइस होता है। आप ये जो देख रहे हैं पॉपिट जो खेल रहा है, ये स्मॉल साइज है जिसका प्राइस 99 रुपीज़ पड़ा था। आप 200, 300, 500 जैसे आपका बड़ा साइज के हिसाब से बड़े ले सकते हैं, छोटे भी ले सकते हैं। बस दोस्तों, कैसा लगा ये वीडियो, लाइक कीजिएगा। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।